चैनल लवली शर्मा पे, जिसमें मैं लेटेस्ट वीडियो डालते रहता हूँ। तो अभी की अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। चलिए चलते हैं अपने टारगेट की ओर। आज हमारा टारगेट है आपको बताना कि गन साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे अपने वीडियो में लगा सकते हैं। तो चलिए, तो सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो इस पर टच कर लेना है। तो मैंने ऑलरेडी सर्च करके रखा है गन साउंड इफेक्ट, तो इस पर टच करना है और ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो वेबसाइट में हो गई है फ्री गन साउंड इफेक्ट पर। ये देखिए दोस्तों, फ्री गन साउंड इफेक्ट, तो इस पर टच करना है। बस थोड़ी देर वेट करना है, लोडिंग हो गई है। तो ये देखिए गन साउंड, तरह तरह की गन साउंड इफेक्ट आ गई हैं। तो मेरे पास तो मैं चेक कर लेता हूँ थोड़ा ये सब। तो गन तरह तरह के हैं, गन क्लिप्स, गन कॉक, गन इम्पेटिव, गन लेजर, गन रिलोड, गन शूटू, गन सलेंसर, गन वन। तो इनको चेक कर लेता हूँ। पहले कौन सी गन है, गन क्लिप को चेक करते हैं। अब गन कॉक को, गन इम्पेटिव, गन रिलोड, गन लेंसर, गन सिलेंसर, गन वन। तो एवरीथिंग इज ऑलराइट। तो मुझे गन वन अच्छी लगी, तो मैं इसे MP3 में डाउनलोड कर लेता हूँ। तो MP3 में डाउनलोड कर सकते हैं और WAV में डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं MP3 में डाउनलोड कर लेता हूँ। तो मैं डाउनलोड पर क्लिक कर दिया है। तो इसे डाउनलोड कर लेते हैं। आपको करना क्या है, 3 डॉट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको 2 ऑप्शन मिलेंगे, कैस्ट का और डाउनलोड का। आपको डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। बस एवरीथिंग इज ऑलराइट। मेरा डाउनलोड हो चुका है। यस, मेरा डाउनलोड हो चुका है और ओपन भी हो चुका है। तो मैं ओपन करके आपको लिप प्रूफ दिखा देता हूँ। देखा आप लोगों ने, ऐसे डाउनलोड किया जाता है। ऐसे आप भी डाउनलोड कर सकते हैं क्रोम ब्राउज़र से। तो अभी के अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अगर नहीं अच्छी लगे तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो तब तक के लिए बाय बाय, सी यू लेटर।